बूढ़ी बाबा, ये ग्रीन पावर रेंजर्स तो यहाँ सो रहा है। अबे उठ जा और काम पे जाओ। चलो यहाँ से उठो और तुम काम पे जाओ। ओ बूढ़ी बाबा, ग्रीन पावर रेंजर्स तो अब काम पे जा रहा है। चलो काम पे जाओ। और काम पे चला गया है बूढ़ी बाबा। यहाँ पर तो कंस्ट्रक्शन का व्हीकल है। चलो हम इनसे काम करते हैं बूढ़ी बाबा। चलो इधर खुदाई करो। ओ इधर खुदा, अरे ये क्या, यहाँ पर तो कुछ है। चलो हम देखते हैं इधर क्या है बूढ़ी बाबा। ओ उड़ी बाबा, यहाँ पर तो हल्क भैया है। हल्क भैया, आप अंदर क्या कर रहे थे? चलो तुम हल्क भैया, तुम अब इधर बैठ जाओ। ओ उड़ी बाबा, हल्क भैया तो बैठ गए। अरे ये टेम्पो तो पलट गया है। चलो हम उसे ठीक करते हैं। टेम्पो, तुम हल्क भैया के पास रहो। ओ यहाँ पे दूसरा टेम्पो भी है, वो भी पलट गया है। चलो हम इसे भी ठीक करते हैं और इसे ये उधर भेज देते हैं। उड़ी बाबा, वो तो पलट के फिर से ठीक हो गया है। अरे इसका तो टायर निकल गया है। चलो हम इसे ठीक कर देते हैं। उड़ी बाबा, हमने इसे ठीक कर दिया और यहाँ पर रख दिया। उड़ी बाबा, ये पेड़ क्यों गिर गया है? चलो हम इस पेड़ को लगाते हैं। अरे नहीं, यहाँ पर तो कुछ है। चलो हम देखते हैं, इस पेड़ को यहाँ पर रखते हैं, इधर देखते हैं। उड़ी बाबा, ये तो कार है। उड़ी बाबा, ये तो तेज भागने वाली कार है। अरे नहीं, इसमें तो बहुत सारी मिट्टी भर गई है। उड़ी बाबा, ये कार तो बहुत तेज भागती है। चलो देखते हैं। ओ नहीं, ये तो खराब हो गई है, अंदर मिट्टी भर गई है। उड़ी बाबा, चलो हम इसे फेंक देते हैं। उड़ी बाबा, वो तो बहुत दूर चली गई। उड़ी बाबा, चलो हम इस पेड़ को फिर से यहाँ पर लगा देते हैं। हमने इस पेड़ को यहाँ पर लगाया है। अरे ब्लू पावर रेंजर्स, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? चलो उठो यहाँ से और हल्क भैया के पास खड़े हो जाओ। ओ उड़ी बाबा, ब्लू पावर रेंजर्स तो वहाँ खड़ा हो गया है। उड़े बाबा, ये कंस्ट्रक्शन का व्हीकल ऐसे उल्टा क्यों हो गया है? चलो हम देख, अरे इधर तो कुछ है। चलो हम इधर खुदाई करें। उड़ी बाबा, ये क्या है? ओह, ये तो अमेरिकन मैन है। अमेरिकन मैन, तुम यहाँ पर क्या कर रहे थे? चलो तुम भी हल्क भैया के पास आओ और इधर बैठ जाओ। इधर से हिलना मत। चलो गाइस, अब हम आगे चलते हैं। नो, उड़ी बाबा, ये तो कितना बड़ा डायनासोर पिंजरे में किसी ने बंद कर दिया है। चलो हम इसे पिंजरे में से निकालते हैं। ओह, हमने डायनासोर को पिंजरे में से निकाल दिया है। बच्चों आप देख सकते हैं, ये डायनासोर तो बहुत ही गुस्से में है और गुस्से में बच्चों की तरफ बढ़ रहा है। ओह, छोटे बच्चे तो यहाँ पर सो रहे हैं। स्पाइडरमैन, जाओ इन बच्चों को बचाओ। ओह, देख सकते हैं आप, यहाँ पे स्पाइडरमैन डायनासोर के सामने आ गया है और डायनासोर को उठा के पटक लिया है। ओह, देख सकते हैं, यहाँ पर तो स्पाइडरमैन ने डायनासोर को मजा चखा दिया है। चलो बच्चों, तुम जल्दी से उठो। ओह, पहले हम कार को ठीक करते हैं। हमने कार को ठीक कर दिया है। बच्चों इसमें बैठो, वरना वो बुरा डायनासोर तुम्हें खा जाएगा। ओ बच्चे तो कार में बैठ गए हैं, आप देख सकते हैं। चलो बच्चों, अब तुम कार लेके चले जाओ। ओ बच्चे कार लेके चले गए हैं। ओ इस डायनासोर को तो फिर से पिंजरे में बंद करना पड़ेगा, वरना ये तो सबको मजा चखाएगा। चलो हम इसे पिंजरे में बंद कर देते हैं। ओ स्पाइडरमैन, तुम यहाँ पर इसकी देखरेख करो ताकि ये फिर से पिंजरे में से बाहर ना निकल जाए। चलो हम देखते हैं। बड़ी बाबा, ये तो ऑटो इधर गिरी हुई है। चलो हम इस ऑटो को ठीक कर देते हैं। ऑटो, तुम सीधे हो जाओ और जाओ काम पर जाओ। ओह, ऑटो तो चली गई है। अरे इधर तुम क्या कर रहे हो? तुम इस तरफ जाओ। चलो, अरे तो दूसरी ऑटो, अरे तुम जंगल की तरफ जाओ। चलो, अरे ये तो प्लेन है। प्लेन भैया, तुम ऐसे क्यों उड़ रहे? तुमको तो ऐसे उड़ना चाहिए। ओह, प्लेन तो हवा में उड़ रहा है। देख सकते हैं आप, ये कैसे कैसे उड़ रहा है। अरे नाटक मत करो, चलो नीचे बैठ जाओ। हाँ, यहाँ पर बैठो। ओह, आगे तो हेलीकॉप्टर पड़ा है। चलो हम हेलीकॉप्टर के पास चलते हैं। वो हेलीकॉप्टर तो सीधा हो गया है। चलो अब इस हेलीकॉप्टर को चालू कर दे। ओह, देख सकते हैं हेलीकॉप्टर तो उड़ रहा है। ओह बच्चों, देख सकते हैं, उड़ी बाबा, उड़ी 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 बाबा, हेलीकॉप्टर तो उड़ रही है। ओह, नीचे गिर गई है, क्रैश हो गई है। अरे उड़ी बाबा, चलो अब इसे ठीक करना पड़ेगा। इधर रख देते। ऑटो वाले, तुम सीधे हो जाओ और जंगल की तरफ जाओ। अरे ये तो फिर से पलट गया है। चलो हम फिर से ऑटो को ठीक करते। ऑटो वाले इधर खड़े रहो ना। ओह, यहाँ पर तो रेल पटरी से नीचे गिर गई है। चलो हम इसे ठीक कर देते हैं। वो पटरी को पहले ऐसे घुमाते हैं, फिर रेल को हम ठीक करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने रेल को ठीक कर दिया है। चलो रेल वाले भैया तुम चलो। अरे नहीं, ये रेल तो बिगड़ गई है, कोई बात नहीं। प्लेन वाले भैया चलो, अब तुम रेल की तरफ जाओ। प्लेन वाले भैया, ओहो, इन्हें तो रेल को गिरा दिया है। देख सकते हैं, ये हेलीकॉप्टर वाले भैया तो बहुत गुस्से में लग रहे हैं। चलो हम आगे चलते हैं। अरे ऑटो, तुम अभी तक इधर ही खड़ी हो, चलो होटल की तरफ जाओ। हाँ, ओह कितना बड़ा ट्रक है बच्चों, आप देख सकते हैं। चलो अब हम इस ट्रक को ठीक कर देते हैं। ओह, हमने इस ट्रक को तो ठीक कर दिया है। चलो अब इस प्लेन को इसमें रख देते हैं।
और इस हेलीकॉप्टर को भी हम इसमें रख देते हैं। ओ हमने तो हेलीकॉप्टर का, अरे ये प्लेन तो इसमें बैठ ही नहीं रहा, प्लेन वाले चलो इसमें बैठो। चलो अब हम इसे जंगल की तरफ भेजते हैं। ओ ये तो जंगल की तरफ चला गया है। ओ यहाँ तो पुलिस वाले अंकल आप नीचे सो क्यों रहे हो, चलो उठ जाओ और काम पे जाओ। पुलिस वाले अंकल उठ गए और वो काम पे चले गए, आप देख सकते हैं यहाँ पे। उड़ी बाबा, उड़ी बाबा, आप देख सकते हैं यहाँ तो बहुत ही प्यारी विंटेज कार है। आप देख सकते हैं ये विंटेज कार बहुत ही प्यारी है, विंटेज कार। चलो तुम भी इस तरफ चली जाओ, तुम बहुत ही शरारती हो। विंटेज कार तो चली गई है। उड़ी बाबा ये क्या, यहाँ पर देख डॉल है, ओ इसका नाम डॉली है। मैं हूँ डॉली हूँ, मुझे तो अपने घर जाना है, तो चलो तुम भी अपने घर जाओ। ओ डॉली तो अपने घर चली गई है। चलो इस ट्रैक्टर को हम ठीक करते हैं। ट्रैक्टर वाले भैया तुम खेत में जाओ जाओ। ट्रैक्टर वाले भैया अपने काम में खेत में चले गए हैं। अरे पर्पल मैन तुम इधर क्या कर रहे हो, अरे इसके पैर में तो रस्सी फंस गई है, चलो हम इसे ठीक कर देते हो। हमने रस्सी से छुड़ा दिया है। चलो पर्पल मैन तुम इस कार पे बैठो। हो पर्पल मैन तो कार पे बैठ गया है और इस तरफ चले जाओ। हो पर्पल मैन तो गिर गया है, चलो उसे उधर ही बैठने दो। चलो अब हम आगे चलते हैं। अरे नहीं इसका तो टायर निकल गया है, चलो हम इसे पहले ठीक कर देते हैं। बूढ़ी बाबा ये तो ठीक हो ही नहीं रहा है। अरे नहीं, हाँ ठीक हो गया है। चलो अब तुम भी इस तरफ चले जाओ। ओ वो तो चली गई है। अरे कार तुम भी ठीक हो जाओ, तुम भी पीछे चली जाओ। ओह तुम इधर चली जाओ, अरे तुम इधर चली जाओ। अरे वो तो जंगल में घुस गई है, आप देख सकते हैं। अरे ये क्या पड़ा है, ओ नो बच्चों ये क्या है, अरे नहीं ये तो एलियन रोबोट है। बच्चों आप देख सकते हैं ये एलियन रोबोट तो बहुत ही खतरनाक होते हैं। हमें जल्दी से इसे इस ट्रक में भर के दूर भेजना होगा, वरना ये तो शहर में तबाही मचा देगा। चलो हम इसे दूर भेज देते हो, हमने दूर भेज दिया है। अरे चोर, ये चोर तो इधर खुले में भर रहा है। चलो हम इसे कार पे बैठाते हैं और जंगल में भेज देते हैं ताकि वो वापस ना सके और चोरी ना कर सके। चलो तुम भी यहाँ से चले जाओ। ओ कार चली गई, लेकिन ये चोर तो बहुत जिद्दी है, चलो इधर ही लेटे रहो। ओह ये क्या है, यहाँ पर तो जेसीबी पड़ा है। चलो हम इस जेसीबी को स्टार्ट करते हैं। ओ देख सकते हैं जेसीबी तो चल रहा है बच्चों, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जेसीबी तो चल रहा है। ओ ये तो रिमोट वाला जेसीबी है बच्चों, आप देख सकते हैं। ओ ये क्या है, यहाँ पर तो डोरेमोन है, चलो हम डोरेमोन को ठीक करते हैं। ओ डोरेमोन ठीक हो गया है और डोरेमोन तो ढोल बजा रहे हैं। उड़ी बाबा डोरेमोन ढोल बजा रहे हैं। अरे ये अंकल के तो ये अंकल के तो ये क्या निकल गया है, चलो हम इसे फिट कर देते हैं। ये अंकल बिना स्टीयरिंग के गाड़ी नहीं चलाते। चलो अंकल स्टीयरिंग लगाओ और अपनी कार चलाओ। ओ अंकल का स्टीयरिंग लग गया है। चलो अंकल अब इस तरफ जाओ और अपनी कार चलाओ। बूढ़ी बाबा ये मगरमच्छ तो उल्टा होके ना रहा है, चलो मगरमच्छ भैया सीधे हो जाओ, सीधे होके ना। ओ बूढ़ी बाबा हमने मगरमच्छ भैया को सीधा कर दिया है। अरे बकरी तुम क्यों उल्टी हो गए, चलो ठीक हो जाओ। ओ अब बकरी भी ठीक हो गई है। अरे ऊंट भैया यहाँ पर पेड़ के पीछे क्या कर रहे हो, इधर आओ ना। हाँ इधर पानी में पानी पियो तुम। अरे गेंडे भैया पत्थर खा रहे हो क्या, अरे ठीक हो जाओ चलो। अरे ये छोटा सा बच्चा तो यहाँ पर गिर गया है, चलो हम इसे ठीक कर देते हैं। ओ ये तो ठीक हो गया है। उड़ी बाबा ये बैटमैन यहाँ पे पेड़ पे क्यों लटका है, बैटमैन भैया तुम पेड़ पे क्यों हो, चलो नीचे आ जाओ और नीचे खड़े हो जाओ। हाँ तुम्हें इन सभी जानवरों की रक्षा करनी है, तुम यहीं पर खड़े रहना। अरे जीब्रा यहाँ पर क्यों सो रहे हो, अभी उठ जाओ ना। ओ ये जीब्रा तो सो ही रहा है, अरे चलो ठीक हो जाओ। अरे ये एलिफेंट का बच्चा तो यहाँ पर गिर गया है, चलो हम इसे खड़ा कर देते हैं। ओह ये तो ठीक हो गया है। अरे हिरन तुम भी ठीक हो जाओ ना, यहाँ पर ऐसे लेटना अच्छी बात नहीं है, चलो अच्छी बच्चों की तरह ठीक हो जाओ। हिरन भी खा, अरे गाय ये कोबरा तुम्हें खा जाएगा, चलो तुम इधर आ जाओ और पानी पियो। अरे जिराफ भैया तुम जंगल में से जा क्यों रहे, चलो इस तरफ मोड़ दो और इस तरफ जाओ, जंगल में जाओ। अरे ये बैटमैन भैया तो फिर से नीचे गिर गए। अच्छा ठीक है तुम्हें पेड़ पे बैठना है ना, तो हमें तुम्हें पेड़ पे बैठा देते हैं। ओ बैटमैन भैया तो पेड़ पे बैठना चाहते थे इसलिए वो रो रहे थे। अरे ये बच्चा तो फिर से गिर गया, अरे चलो ठीक हो जाओ। ओह चलो बच्चों अब हम इस होटल की तरफ बढ़ते हैं। इस होटल पे क्या क्या है, ओ यहाँ पर तो एक 5 स्टार होटल है। ओह बच्चों आप देख सकते हैं, लेकिन ये होटल वाले अंकल तो यहाँ पर सो रहे हैं। अरे होटल वाले अंकल उठ जाओ, चलो अपना होटल स्टार्ट करो और सबको खाना खिलाओ। चलो बच्चों हम आगे देखते हैं यहाँ पर क्या है। ओह बच्चे आप देख सकते हैं, उड़ी बाबा ये तो पेट्रोल पंप है। चलो अरे पेट्रोल पंप वाले अंकल तो सो रहे हैं, चलो अंकल उठ जाओ और हमारी बस में पेट्रोल भरो। ओह उड़ी बाबा ओह हमारी बस तो गिर गई है, चलो हम इसे ठीक कर देते हैं। उड़ी बाबा हमने बस को ठीक कर दिया है। ओ देख सकते हैं बच्चों आप बहुत ही प्यारी बस है, चलो इसमें आप पेट्रोल भरो।
अरे ये अंकल तो सोए ही जा रहे हैं। अंकल आपको क्या हो गया है? तो देख सकते हैं यहाँ पे इस अंकल उठ गए हैं और इन्होंने हमारी बस में पेट्रोल को भर दिया है। उड़ी बाबा, ओ हमारी बस में तो पेट्रोल भर गया है। अंकल तो खड़े ही नहीं हो रहे। चलो इन्हें नीचे गिरा देते हैं। नीचे गिरो तुम। ओ उड़ी बाबा, हमारी बस में पेट्रोल भर गया है। चलो बस वाले अंकल अब जंगल की तरफ जा रहे हैं। जंगल की तरफ जाओ। बाबा बच्चों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। बाय बाय बच्चों।